Assalamualaikum. This is Dr. Aisha. Stay healthy this winter. I'm going to share 10 incredible fruits that can naturally ease your flu, cough and cold. Here is the 3. Banana. Banana को जो कि flu, cough और cold time में बिल्कुल इग्नोर कर दिया जाता है. Yes, banana is an amazing source of energy. और जब बुखार होता है या फीवर होता है, फ्लू होता है, आपकी बॉडी के अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं वो कम हो जाते हैं. जब आप बनाना कंज्यूम करते हैं उसके अंदर बहुत अच्छे से पोटाशियम होता है और बहुत अच्छे नेचुरल कार्ब्स होते हैं. आपके जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं उनको अगेन मेंटेन करता है. तो बनाना इज इनक्रेडिबली वर्क ड्यूरिंग द फ्लू, कोल्ड और कफ टाइम में बहुत अच्छे से वर्क कर रहा होता है. इसको आपने किस तरह लेना है? बच्चों को अगर आपने देना है तो वार्म मिल्क के अंदर इसको ब्लेंड करके विद हनी 1 टेबलस्पून ऐड करके वो दें. और स्नैक टाइम में जैसे सिंपली आप खा सकते हैं उस तरह इसको कंज्यूम करें. अगर बहुत छोटे बच्चे हैं तो उनको मैश करके बनाना दें और साथ में हनी ऐड करके दें. दिस इज इनक्रेडिबल फॉर द सोर थ्रोट.